देखो ये पागल क्या कर रहे हैं। तो सबसे पहले ये आदमी चॉकलेटी कैंडी को गाड़ी के शीशे से कटता है और वह कट जाता है। फिर शीशे के बीच में दूध के पैकेट को रखता है और शीशा उसका भी कचूमर निकाल देता है। इसके बाद शीशे के बीच में खीरे को रखता है और शीशा उसे भी काट देता है। फिर शीशे के बीच में 2 बैलून को रखता है लेकिन शीशा उसे भी फोड़ देता है। इसके बाद पपीते को काटता है लेकिन शीशा उसे नहीं काट पाता। अब आखिरी वाला देखने से पहले बेटा, मुझे अनदेखा मत करना। इस साल जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास करा दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने सच्चे दोस्त के पास शेयर करना होगा। और बेटे कमेंट में जय सरस्वती माँ लिख दो। अब देखो आखिर में लड़की के बाल को काटना चाहता है लेकिन वह भी नहीं कटता है।